हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है सेहत पसंद रेसिपीज में। आज मैं आपके लेकर आई हूँ केक की एक ऐसी रेसिपी जिसे बेक करने की भी जरूरत नहीं और ये सिर्फ 5 से 10 मिनट में बन जाता है और इसे बनाना बहुत ही सिंपल होता है और साथ ही साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसके लिए चाहिए ये इंग्रेडिएंट। बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 4 ब्रेड स्लाइस। यहाँ पर मैं व्हीट ब्रेड का यूज कर रही हूँ। आप कोई भी ब्रेड का यूज कर सकते हैं, पर व्हीट ब्रेड हेल्दी होता है। अब इसकी कॉर्नर्स को काट देते हैं, हार्ड पार्ट को निकाल देते हैं जिससे कि सॉफ्ट पार्ट रह जाए। आपको इस तरीके से कॉर्नर्स को काटना है। और ये कॉर्नर्स को आप हटा दें। ये कॉर्नर आप ब्रेड क्रम्ब बनाने के लिए भी यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक ब्रेड मैंने ले ली है, इसके ऊपर लगा देते हैं शुगर सिरप। शुगर सिरप के लिए आपको 4 बड़े चम्मच पानी में 2 बड़े चम्मच शुगर या शुगर पाउडर को मिक्स कर लेना अच्छे से और शुगर सिरप तैयार हो जाएगा। इसे अच्छे से लगा देते हैं। इससे केक अच्छा मॉइस्ट और सॉफ्ट रहता है, हार्ड नहीं होता। इसके बाद हम लगाएंगे क्रीम। यहाँ पर मैंने 50 ग्राम व्हिप क्रीम का यूज किया है जिसे मैंने बीट कर लिया है। इसे अच्छे से लगा देते हैं। और अब सेकेंड ब्रेड रखते हैं, सेकेंड लेयर बनाते हैं। इसके ऊपर भी सेम शुगर सिरप और फिर क्रीम लगाएंगे। क्रीम को अगर बीट करने की आपको प्रोसेस देखनी है तो आप मेरा चॉकलेट केक की रेसिपी देख सकते हैं। उसमें मैंने पूरी प्रोसेस बता रखी है किस तरीके से क्रीम को बीट किया जाता है। उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप वहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरीके से 3rd और 4th लेयर तैयार कर देते हैं। अगर आप कभी केक बनाते हैं और उसमें क्रीम बच जाती है तो उस क्रीम का आप इसमें बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं ब्रेड केक बनाकर, और आप इस तरीके से 2 यमी केक तैयार कर सकते हैं। और अच्छे से क्रीम को लगा देते हैं। साइड में भी क्रीम को लगा देते हैं और बिल्कुल इसे अच्छे से प्लेन कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से हमने सभी तरफ से क्रीम से इसे कवर कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर कुछ डिजाइन बना देते हैं। आप सिंपल कोन बना के भी कोई डिजाइन बना सकते हैं। और इसके ऊपर ये मैं कलरफुल स्प्रिंकल है मेरे पास, ये डाल रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मली कोई चॉकलेट चिप्स का यूज कर सकते हैं या फिर जेम्स वगैरह से भी डेकोरेट कर सकते हैं। यहाँ पर ये डार्क कंपाउंड चॉकलेट है, इसे मैंने ग्रेट कर लिया है। अब ये चॉकलेट क्रश को भी यहाँ पर बीच में डाल देते हैं। ये देखिए अब इसमें साइड में कुछ स्प्रिंकल लगा देते हैं। और कुछ चॉकलेट क्रश को भी लगा देते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा हमारा ब्रेड केक बनके तैयार हो चुका है। कोई कह सकता है कि ये ब्रेड का बना हुआ केक है और इसका टेस्ट भी बिल्कुल सेम लगता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कर मुझे ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कीजिए। थैंक यू।